बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट। राज्यर पिछा छाड़ुनी पशुआ झड़ आसंता 8 तारिख को सावधान। एपटे आज 5 जिले में हेब घड़घड़ी बिजुली सह प्रबल वर्षा। पुणी वर्षा पर आसिबो निया वर्षा। आग को हिट वेव सतर्क सूचना जारी कला पानीपाग विभाग। आज 5 जिला को सतर्क सूचना जारी कर बेले 7 तारिख बढ़ वर्षार परिमाण। प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना। उपकूल में वर्षा सांग को वज्रपात वर्षा सह बहिब पवन। जानिबा संपूर्ण खबर ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु। जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ये चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बज रखतांतु। तेबे आसंता 3 घंटा मध्य राज्यर 5 जिले में केतक स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा हेब। एने पानीपाग विभाग एक आगुआ सतर्क सूचना प्रदान करिछि। जो जिलागुड़िक सतर्क सूचना दि जाइए से जिलागुड़िक होउछि गजपति, गंजाम, नवरंगपुर, कलाहांडी एवं नुआपड़ा। तेबे गत किछि दिन धरी राज्य में बारंबार पश्चिमा झड़ प्रभाव में झड़ वर्षा लगी रही। एबे पुणी से झड़ वर्षा लगी रहिबो बोली पानीपाग विभाग कहिছে। केउटी गछ भांगुछि तो आउ केउटी घर आउ सेपटे। तेबे वायु प्रभावर असंगति पई जारी रही वर्षा और वज्रपात। सकाळ खरा गुळुगुळी रे अनुभूत हेउथबा बेले अपराह्न हेबा मात्रे आकाश में घोटी आसुची कलाहांडिया मेघ। केउठी बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा हेउछि तो आउ केउठी झड़ पवन जनजीवन को अस्तव्यस्त करि पकाउछि। तेबे आसंता 10 तारिख पर्यंत राज्य में एभली पाग जारी रहिबो बोली पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पानीपाग केन्द्र। अधिकांश जिले में हालकारु मध्यम धरणर वर्षा सह किछि स्थान में घड़घड़ी बिजुली सह प्रबल वर्षा हेबार संभावना रहिछि। तेबे 7 तारिख दिन वर्षार परिमाण और विस्तृति वृद्धि नहीं आकलन कर 8 तारिख पुणी अति भीषण वर्षा। एथिपाई दक्षिण उपकूल और अभ्यंतरण ओडिशार 15टी जिला को येलो अलर्ट जारी कर जाइछि। अधिकांश जिला दक्षिण ओडिशार रहिथा बेले उपकूल ओडिशार खोर्धा, कटक, पुरी, जाजपुर संलग्न जिला अनुगुल, ढेंकानाल एवं नयगढ़ में वज्रपात जनित वर्षा बर अधिक संभावना रही। सेपटे वर्षा हेले मध्य तापमात्रा बढ़िबो। आसंता 2 दिन पर्यंत स्वाभाविक ठारू 2 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत तापमात्रा वृद्धि हेबार संभावना थिबा पानीपाग केन्द्र पक्षरु कहा जाइछे। सेपटे सतर्क करा जाइथवा जिला गुड़िक होउछि कंधमाल, रायगड़ा, कोरापुट, अनुगुल, केन्दुझर, सुंदरगढ़, नुआपड़ा, बलांगीर, बौद्ध, गंजाम, उपकूल ओडिशा यथा खोर्धा और पुरी जिला। आउ एपटे दक्षिण ओडिशा सह उपकूल और अभ्यंतरण ओडिशा रे घड़घड़ी बिजुली सह वर्षा नहीं 12 जिला को येलो अलर्ट जारी करिछि पानीपाग विभाग।